हेलो एवरीवन। वीडियो देखने से पहले लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ये है मेरा एफजेडएस 150cc डुअल डिस्क वेरिएंट अरमाडा ब्लू। आज मैं इसका एक इंजन ऑयल चेंज का रिव्यू करने जा रहा हूँ। तो ये है मेरा इंजन ऑयल, ये है मोटोल और ये है यामालू। तब खरीदने से पहले से मुझे मोटोल मतलब कंपनी जो रिकमेंड है उससे क्या हुआ, मुझे मतलब फुल्ली सेटिस्फाई नहीं हुआ इस मोबाइल से। मुझे ऐसा फीलिंग हुआ कि बाइक में थोड़ा वाइब्रेशन से होता है, थोड़ा प्रॉब्लम, मतलब गियर शिफ्टिंग में थोड़ा प्रॉब्लम है ये जो। पर मुझे इससे नहीं लगता, मतलब मैं जो ये यूज़ कर रहा हूँ फर्स्ट से अभी तक, तो मैं ये यूज़ करके मुझे फुल्ली सिंथेटिक ये नहीं लगा। तो इसलिए मैं अभी मोटोल का इंजन ऑयल, ये आप देख रहे हैं 10W40 फुल्ली सिंथेटिक, ये भी है 10W40। हालांकि आप लोगों को पता है कंपनी जो रिकमेंड करता है, जो ग्रेड रिकमेंड करता है, आपको वही ग्रेड हमेशा रखना है। वो ग्रेड रख के आप जो कोई भी कंपनी यूज़ कर सकते हैं, यामालू, कैस्ट्रॉल, मोटोल, आपको जो पसंद है। पर ग्रेड चेंज नहीं होना चाहिए, क्योंकि ग्रेड चेंज होने से पिस्टन जो है उसमें बहुत प्रॉब्लम होता है, वो ख़राब भी हो सकता है कभी। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि ग्रेड आप हमेशा सेम रखिए। तो चलिए मैं आगे शुरुआत करता हूँ। तो ये मैं ऑनलाइन से परचेज़ किया हूँ, ये ऑर्डर दिया था तो आज आया है। इसका बॉडी रेट है 820, पर मैं इसको ऑनलाइन से अमेज़ोन से ख़रीदा हूँ, 736 लगा है। ये है मोटोल, इंडिया का सबसे अच्छा ऑयल, एक नंबर ऑयल। ये देखिए इसमें बारकोड भी है, आप इसमें चेक कर सकते हैं कि ये ओरिजिनल है या नहीं। और ये है यामालू, ये कंपनी रिकमेंड है, ये पड़ेगा 405। तो इसमें कोई बारकोड नहीं है कि आप चेक कर पाओ ये ओरिजिनल है या फिर डुप्लीकेट। तो मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ मोटोल का, एक्चुअली मैं मोटोल यूज़ करके देखा फर्स्ट, मेरी बाइक पे नहीं किसी और की बाइक में मैं यूज़ करके देखा, तो वो अच्छा लगा मुझे परफॉर्मेंस, तो इसलिए मैं आज मेरी बाइक में ही डालूंगा। तो ऑयल चेंज करने से पहले मुझे ये चाहिए, जो नट है उसको ओपन करने के लिए, और ये चाहिए जो फिल्टर है उसको ओपन करने के लिए। और ये देखिए आप फिल्टर लाया, जो है फिल्टर 40 रुपया लिया। तो आप देख सकते हैं ये जो नीचे जो बोल्ट है इसको मुझे खोलना पड़ेगा ऑयल चेंज करने के लिए। और ये जो है ये है मोबिल फिल्टर चेंज करने के लिए। ये आप देख रहे हैं कितना काला हो चुका है, ये है यामालू का ऑयल, एकदम सा काला हो चुका है। तो अभी मैं उस बोल्ट को खोलूंगा। वो जो पुराना मोबाइल है इसको मैं यहाँ पे डाल दूंगा। ये देख सकते हैं आप, मोबाइल जो है पूरा निकल रहा है, कितना काला हो चुका है ऑयल। अभी मैं इसकी जो ऑयल जो फिल्टर है उसको मैं खोलूंगा।
देख सकते हैं मैं ऑयल फिल्टर को खोल चुका हूँ। ये आप देख सकते हैं ऑयल फिल्टर जो है, ये है ऑयल फिल्टर। अब पोंछने के बाद नया ऑयल उसमें डालूंगा। तो अभी मैं नया ऑयल डालूंगा। तो ऑयल डालने के लिए मुझे ये सब चीज़ें चाहिए, तो आप सब वीडियो देखते रहिए। तो सबसे पहले मुझे ये जो ड्रेन बोल्ट है जिससे ऑयल निकलता है, ये मुझे लगाना है। आपको हमेशा ध्यान रखना है, ये ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ज़्यादा टाइट हो गया तो आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा अगर ये लूज हो गया ज़्यादा। तो ये है मेरा ऑयल, इसको मैं अभी खोलूँगा। ये देखिए मोटर का ऑयल, ये देखिए ये फुल्ली पैक है। ये देखिए बहुत ही खुशबू बहुत ही अच्छा है। अभी ये जो फिल्टर है इसको मैं यहाँ पे डाल के थोड़ा इंजन ऑयल डालूंगा ताकि ये फिल्टर पे ऑब्जर्व कर ले ऑयल। थोड़ा ऑब्जर्व करने के बाद मैं फिल्टर को लगाऊंगा और उसके बाद पूरा ऑयल इंजन पे डालूंगा। अभी मैं ऑयल फिल्टर को लगाऊंगा। ये आप देख सकते हैं, ऐसा लगता है ऑयल फिल्टर। तो आप देख सकते हैं मैं ऑयल फिल्टर को लगा चुका हूँ। अभी मैं पूरा ऑयल डालने वाला हूँ। आप देख सकते हैं मैं पूरा ऑयल डाल चुका हूँ। ये पूरा डालने के लिए थोड़ा इसको ऐसे रखना पड़ेगा। ये देख सकते हैं आप गाइस, मेरा ऑयल डालना कंप्लीट हो चुका है। अभी मैं बाइक को स्टार्ट करूँगा। स्टार्ट करके देखते हैं कैसा परफॉर्मेंस है। तो आप देख सकते हैं मेरा बाइक टोटली चलने के लिए ओके है, रेडी है। तो
अभी मैं चला के देखूंगा, आप कमेंट करके पूछ सकते हो अगर कुछ आपको डाउट है तो। और तो आज का वीडियो मैं यहाँ पे ख़त्म करता हूँ।